तोड़ दूंगी मैं। अरे नाराज मत। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल एमजे प्रैंक में। दोस्तों आ गया आपका फिर से आप नई वीडियो के साथ। आज का फिर वीडियो का टॉपिक ये है कि आज कोई प्रैंक नहीं है, कुछ भी नहीं। आज मैं बीवी को पूरा परेशान कर दूंगा, ठीक है। कैसे करूंगा वो देखना आप। बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है आज की, तो वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप किए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब से भर देना, ठीक है। और हमारे चैनल पे अगर आप नए हो, हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले आपको मिले। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज पहले स्टार्ट कहाँ से करते हैं? कमर से, ठीक है। चलो बुला लेता हूँ, ठीक है। और फिर मैं भी यहाँ पे लेट जाता हूँ आराम से और करता हूँ वीडियो स्टार्ट। अरे बाबू इधर आओ ना, 1 मिनट यार। अरे जल्दी आओ। अरे सुनो यार, कहाँ गए हो यार? आ जाओ। चिल्ला रहे हो? आपको बाहर बैठी की थोड़ी देर यार कमर में दर्द हो रहा है यार, थोड़ा यार कमर चिल्लाते रहते हो। थोड़ा कमर यार दर्द हो रहा है, थोड़ा कमर दबा दो यार। रुक जाओ थोड़ी देर। अरे दबा दो। क्या कर रहे हो? हाथ में यार, तुम्हारे हाथ में लगे पड़ी इधर, मेरे कमर फटा जा रहा है यार दर्द के मारे। 5 मिनट रुको ना यार, मैं थोड़ी देर बैठ की जगह आप तो चिल्लाने लग जाते हो, अंदर आओ अंदर आओ अंदर आओ अंदर आओ। तुम यार करो ना यार, दर्द हो रहा है बहुत, कमर में दर्द हो रहा है बहुत तेज यार। मतलब कमर दबा दो यार। अरे दबाने के लिए कह रहा, मारने के लिए कह रहा, ऐसे दबा दो। थोड़ा नीचे झुक के दबाओ, बढ़िया तरह यार। अरे मार डालोगे क्या मेरे को? अरे कमर दबाने के लिए कह रहा है यार। कैसे दबावे यार कमर में? थोड़ा इधर इधर मेरे तरफ घूम के बैठो ना। इधर घूम के बैठो। किधर? इधर तो इधर टांग के इधर घूम के बैठो ना इधर। कमर दबा दो यार। इधर झुक के दबाओ यार, घूम के दबाओ इधर। किधर? इधर घूमना यार, ऐसे मजा नहीं आ रहा है। पैर तुम्हारे घुटने लग रहा है। ऐसे? हाँ यहाँ पे। क्या कर रहे हो? मैं कमर नहीं दबाऊंगी, पहले तो दारू चले जाऊंगी यहाँ से। अरे थोड़ा नीचे झुक के करो यार। तो अरे ये क्या है यार, बदतमीज कर रहे हो तुम आप भी। कमर दबा रही हो ना आपका? बिल्कुल दिमाग खराब है आपका तो सही में। आप कोई बदतमीज, आपकी कोई सेंस नहीं है कि आपके अंदर? क्या किया मैंने? क्या किया? बदतमीज हरकत मत करा करो, ठीक है ना? अब दूसरा वाला, ठीक है। अभी देखते हैं इसमें कैसा रिएक्शन होता है घर वाली का। अरे सुनो इधर आओ। क्या हो गया अब? अरे सही नहीं हुआ कभी तो कमर दर्द? घुटने में दर्द हो रहा है यार। अब घुटने में दर्द हो रहा है। कमर का सही हो गया? हाँ हो गया। अब तो घुटने में दर्द हो रहा है। थोड़ा पीछे की साइड, पीछे की साइड में ऐसे ऐसे ना, ऐसे दबा घुटने दो। में दर्द हो रहा है, कमर में तो थोड़ा। कमर ऐसे दबाते ना, ऐसे करके नीचे जाओगे तो सही हो जाएगा। और दोबारा पादर तो देखना आप। नहीं अब पाद नहीं मारूंगा पक्का यार। ऐसे करो। भरोसा नहीं है आपका? तो पीछे से आओ ना यार, सामने। पीछे से नहीं आना। अरे नहीं मारूंगा, मैं बता तो रहा हूँ ना। नहीं आप अब नहीं मारूंगा पक्का यार, पक्का यार। पीछे से आओ ना, पीछे से ऐसे यहाँ से स्टार्ट करो, ऐसे दबाते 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 नीचे ले जाओ। Oh no! आप ऐसे बात क्यों मार रहे हो यार मुंह पे? क्या हो गया? अरे यार आपका दिमाग खराब है। आप मुंह पे बात मार रहे हो, आप मुंह पे बात। क्या हो गया? पाद आया तो क्या कर सकते हैं? पाद को रोक दूं क्या? आप ना बहुत बदतमीज हो रहे हो दिन ब दिन। आपको हंसी आ रही है? हंसी आ रही है? आपको हंसी आ रही है? हंसी आ रही है? हंसी आ रही है? अरे सुनती हो क्या?
अरे इधर आओ ना यार। क्या आप उसके पेट में चुन्नी काट रहे हैं क्या? अरे यार पेट में दर्द हो रहा है यार, हैं? पेट में दर्द हो रहा है यार, नहीं आपकी चुन्नी काट रहे हैं क्या बताओ? पेट में दर्द हो रहा है यार। अब मैं आपके बहाने भी नहीं सुनूंगी बिल्कुल। नहीं सच में यार, मैं पेट आपके में बहाने नहीं सुनूंगी बिल्कुल। अरे पेट में दर्द हो रहा है यार, मजाक नहीं कर रहा यार, भगवान कसम खा के कह रहा हूँ। नहीं मैं नहीं सुनता आपकी बात। अरे इधर आओ तो एक बार आओ बस, खाली एक नहीं बार। सुनता आपकी बात। आप झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल बोल के ना मैं परेशान कर रहा नहीं हूं यार बस। ये ऐसे देखो यहाँ पे बहुत पेट दर्द हो रहा है, मैं ऐसे सीधा के लेट नहीं पा रहा हूँ यार। नहीं सुनना आप फिर से वही गंदी हरकत करोगे। नहीं करूँगा यार, तुम आके थोड़ा पेट दबा दो ना ऐसे नहीं करके। दबाना मुझे। देखो यार ये चोट लग रही है, देखो यार यहाँ फूल रहा है, देखो यार। आप सही बताओ नहीं करोगे? नहीं करूँगा ना सच में यार, नहीं करूँगा यार। देखो पेट में दर्द हो रहा है, देखो फूल, देखो मेरा पेट सूज के क्या हो गया देखो। आप उधर मेरी तरफ घूम जाओ उधर। अरे मैं इधर ले, पेट फूल रहा है, मैं इधर उधर नहीं हो पा रहा हूँ यार। ये कि उधर आके कर दूंगी। तुम आओ ना एक बार, आओ। पेट अब मैं कुछ नहीं करूँगा, सच बता रहा हूँ। देखो नहीं आप भी कोई बदतमीज से, आपको इंसान है क्या इस दुनिया में बताओ? आप लोग सही बता रही हो, मैं आपको सच बोल रही हूँ। अरे नाराज मैं थोड़ा यार मजाक कर रहा था तुमसे, बाद में सच में आ रहा था, लेकिन क्या है ना वीडियो बना रहा था यार। तो इतनी बदतमीज वीडियो को बनाते हैं यार, क्या आप सही में? वो देखो कैमरा लग रहा है। हटो यार, दिमाग मत खराब करो। दोस्तों मजा आया ना? इसको बदला देखना आपसे लूंगी मैं, बहुत भयंकर वो वाला। बताना वीडियो कैसी लगी। हट जाओ। पाँच सुंगा के आज का पेट फुला दिया मैंने। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और ये चुड़ैल को मत फॉलो करना, मेरे को करना, क्योंकि मैं बहुत ही हैंडसम हूँ और हीरो हूँ, कुछ भी ठीक है। हैंडसम नहीं है, बस तो पागलपंती चलो करते दोस्तों हैं, मिलते हैं किसी बस नेक्स्ट वीडियो में, बस, और कुछ ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव यू गाइस, कीप सपोर्टिंग।